बंद होता टाइपराइटरों का प्रयोग। तौबा तौबा तौबा। उंगलियों के इशारे में खटपट करते टाइपराइटर अब बहुत कम पड़ते हैं दिखाई। एक समय था जब जगह जगह होता था टाइपराइटरों से टाइप करने का कार्य। वर्तमान समय में कचहरी से लेकर राजधानी के विभिन्न स्थानों पर इक्का दुक्का ही देखे जा सकते हैं टाइपराइटर। सरकारी विभागों में अवश्य टाइपराइटर है मौजूद, लेकिन उनसे बहुत कम होता है कार्य। समय बदलने के साथ ही टाइपराइटर की जगह कंप्यूटर से होने लगी है टाइपिंग। कंप्यूटर की टाइपिंग और टाइपराइटर की टाइपिंग में है बहुत अंतर। कहते हैं कि वो दिन दूर नहीं जब पूरी तरह से गायब हो जाएगा टाइपराइटर। ब्यूरो रिपोर्ट, उजाला सिटी न्यूज। तेरी सूरत तौबा तौबा वे, तेरी सूरत माशाअल्लाह वे, तेरी सूरत तेनू जेड़े वेले रब ने बनाया मेरे यारा दिल दारा दिस रब दा नजारा। तौबा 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 वे, तेरी सूरत माशाअल्लाह वे, तेरी सूरत तेनू जेड़े वेले रब ने बनाया मेरे यारा दिल दारा दिस रब दा नजारा। तौबा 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 तौबा। तू छोड़ जा की बातें, जग झूठा है पागल है, तेरे बिना ये सारी दुनिया एक वीराना जंगल है। तेरे संग संग डोलू तेरी खुशबू में डोलू अंग अंग रंग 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 सारा। तौबा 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 तौबा। हमारे घर का काम है, खानदानी पैसा है। टाइपराइटर खत्म हो गया, कंप्यूटर आ गया तो टाइपराइटर खत्म हो गया। मेंटेनेंस खर्चा तो कंप्यूटर का ज़्यादा है, इसमें तो कुछ नहीं खर्चा है। पता नहीं क्यों इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। मतलब जो बता, गोदरेज का आता है, रिवेंटन का आता है, फेसिड आता है, हल्दा आता है, अंडरवुड, ब्रदर और हल्दा। तौबा तौबा रे, तेरी सूरत माशाअल्लाह।